ये जो आवाज आ रही है, ये वाली आवाज। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अब्दुल वाजिद बलोच और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अल वाजिद टेक। दोस्तों, आज का जो मसला है वो मैं जो डिस्कस करने वाला हूँ, गाड़ी है प्रियस और इसमें से जो है मुख्तलिफ किस्म की आवाजें आ रही हैं। गाड़ी अगर चल रही हो फिर भी आवाज आती है और जब खड़ी गाड़ी हो तो फिर भी इसमें से आवाज आ रही है। और आवाज तब आती है जब हम इंजन को एक्सीलरेट करते हैं। आइए मैं सबसे पहले आपको आवाज सुनाता हूँ कि गाड़ी में से आवाज कौन सी आ रही है। देख सकते हैं कि अभी जो है इसको मैंने एन में डाला हुआ है और एन पर जो है प्रियस कभी भी स्टार्ट नहीं होती, इसलिए जो है इसको मैं अभी पार्किंग में डालूंगा। इसको मैंने पार्किंग में डाल दिया है, जैसे कि आप देख रहे हैं कि अभी पी में आ गई है। और अभी जो है मैं इसको इंजन को स्टार्ट करूंगा और इसका इंजन जो आपको पता होना चाहिए कि ये अभी रेस दूंगा तो फिर ये स्टार्ट होगा। ये देखिए अभी इसका जो इंजन है वो स्टार्ट है। ये वाली आवाज, ये जो आवाज आ रही है, अभी मैं इसको जो है डी में डालकर चला के दिखाऊंगा क्योंकि इसका इंजन जो है ज्यादा देर स्टार्ट नहीं रहता। अभी मैं जब रेस दूंगा ना तो फिर ये, जैसे ही मैं रेस का पेडल छोड़ता हूं तो तब ये आवाज आती है। ये वाली आवाज। बेसिकली हुआ कुछ यूँ कि इसका जो नीचे सलेंसर है उसके अंदर ये जो आप कुप्पा देख रहे हैं इसके अंदर एक लगता है लोहे का फ़िल्टर। तो जैसे हम रेस देते थे और रेस देने के बाद जैसे इंजन थोड़ा सा फ्री होता था तो उसके अंदर वो फ़िल्टर जो है वो आवाज़ पैदा कर रहा था और इतनी आवाज़ पैदा कर रहा था इस तरह से लगता था कि ये इसकी आवाज़ जो है इंजन में से आ रही है। चुनांचे हमने इसका जो ये कुप्पा है ये खुलवा कर और इसके अंदर जो फ़िल्टर लगाता है उसको हमने 2 टुच लगवाए हैं, तो ये आवाज़ अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर होगी। उम्मीद करता हूँ आज की जो शॉर्ट टिप्स है वो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बआसानी मिल सके। नेक्स्ट वीडियो के लिए अल्लाह हाफ़िज़।